दोस्तों ये हमारे मौलाना साहब हैं और ये बहुत बड़े शिकारी हैं। और ये हमारे शफीक भाई हैं, ये भी बहुत बड़े शिकारी हैं। और सबसे बड़े ये हमारे नदीम भाई हैं, उस्तादों के उस्ताद। कीचड़ में से निकाल के ले आए, खुशकी में से मछली ये चाय बन रही है, चाय पियेंगे, उसके बाद हम शिकार खेलेंगे। हम जगह पे पहुंच गए हैं, बड़ी मुश्किल से हड़ताल चल रही थी। फिर जब मच्छी लगेगी फिर आपको हम दिखाएंगे।